Action! हेलो गाइस, दिस इज बिट्टू एंड ये मेरी जान सोनू है। और आज हम आप सबको लेकर जा रहे एक बहुत ही भयानक डरावने जंगल में। वहाँ दिखाएंगे आप लोगों को एक बहुत ही सुंदर वाटरफॉल। हेलो गाइस, आप ये जो पानी देख रहे हैं ये उसी झरने का है जहां हम जाने वाले हैं। और ये बहुत मीठा है भाई, पानी मीठा है, पानी मीठा है, इसे मीठा नहीं बोला है मैंने। अरे सेटिंग से याद है वो डॉली का रेपीडेटर चल रहा है। डोली कौन? हाँ आज मुझे तो बता रहा है सही है। कम से कम मैं तो रोज कहीं ना कहीं जाने की इच्छा होती है यार, बस तू ही पता नहीं कहाँ बिजी रहता है। भाई मैं तो कहता हूँ आपको हर संडे कहीं ना कहीं चल चलेंगे क्या? हाँ टेंशन मत ले। नहीं मैं क्यों टेंशन लूंगा। की माँ का हाँ, तो दो रास्ते जा रहे हैं यार। झरने की तरफ कौन सा जाता होगा? भाई किसी से पूछ लेते हैं यार। कोई दिख रहा है तुझे यहाँ पूछने के लिए? एक काम करते हैं, राइट की तरफ चलते हैं, राइट की तरफ चलते हैं। भाई भटक गए तो प्रॉब्लम हो जाएगी। मैं कह रहा हूँ ना राइट है। भाई मेरी फैक्ट्री तो आई नो ब्रो, कम भाई चल अरे यार। चल यार, कुछ नहीं होता, चल ये कम। अरे आना, चले ना, डरता क्यों? तो भूंगी तेरे साथ बिट्टू लोग बोलते हैं। चल पत्ता खाएगा। भाई हाँ वहां देख, लगता है कोई गाय चराने वाला है। हाँ यार चल पूछते हैं। अंकल ये जंगल का रास्ता कौन सा है? थैंक यू अंकल। देखा, तेरा भाई हमेशा सही बोलता है। तू तो अंतर्यामी कमीने। जल्दी चल यार, कम ऑन। आजा आजा आजा। देख वे साले, ऐसा लगता है वहां कोई बैठा हुआ है। हाँ यार ओबे तो तेरे दादाजी का भूत है। क्या हुआ? अबे मैं पागल आ गया क्या है? ये तो कोई बाबा लग रहा है। तो मैं तो कहता हूँ बाबा और लड़के से दोनों से दूर रहना चाहिए। अब दोनों में एक ही चीज तो कॉमन है। क्या? दोनों सबका चूते काटते हैं। पर बाबा से रास्ता पूछने में क्या प्रॉब्लम है? हाँ? रास्ता तो पूछ ही सकते हैं। मतलब चल आज ये भी करके देख लेते हैं। चल चल कम।
वो डिस्टर्ब नहीं करते चल। बाबा जी की जय हो। बाबा जी, बाबा जी, ओ बाबा जी, जिंदा होके निकल लिए। ओ बाबा, बाबा जी, अरे झरने तक का रास्ता बता दो, फिर कर लेना अपना ये ढोंग। ये बाबा ऐसे नहीं मानेंगे, रुक। बाबा जी, बाबा जी पत्थर खा के ही मानोगे क्या? ओ बाबा जी। मूर्ख बालक, तूने मेरी तपस्या भंग की है। जानता है मेरे लिए तपस्या कितनी जरूरी थी। कितनी जरूरी थी बाबा? तुम बालक हो, तुम्हें इस चीज का ज्ञान नहीं है। तो बाबा थोड़ा ज्ञान हमें भी प्राप्त करा दो। क्षमा चाहते हैं बाबा, मैं आपको देख नहीं रहा था इसलिए आपसे पूछ लिया। बाबा आप तो बस हमें इतना बता दो, इस जंगल के बाहर जाने का रास्ता कहाँ से है? चले जाओ सीधे पश्चिम की ओर। ये पश्चिम किधर आता है बाबा? मूर्ख बालक, जिधर सूर्यास्त होता है उधर जाते जाओ, बाहर निकल जाओ। बाबा मेरी एक और समस्या है। जल्दी बता। बाप जो कमाता है उसकी दारू पी जाता है, मेरी नौकरी भी नहीं लग रही बाबा। आप भी कुछ उपाय बताइए ना, थोड़े पैसे वगैरह मिल जाते तो अच्छे रहता। विनाश काले विपरीत बुद्धि, तूने बाबा को क्या मूर्ख समझा है? तेरे घर में पैसे की कोई कमी नहीं है। तेरे माँ बाप व्यापार करते हैं और तुझे मुंह मांगा पैसा देते हैं। क्षमा कर दो बाबा, इसकी तरफ से मैं माफी मांगता हूँ। आप मेरी समस्या का हल कर दीजिए। मैं दिन रात ऑफिस में मेहनत करता हूँ बाबा, फिर भी मेरा प्रमोशन नहीं होता। कुछ करो बाबा, कुछ करो। अरे भाई ये बाबा कुछ नहीं कर सकता, ये बाबा पागल हो गया है क्या? इतना सब कुछ बताया बाबा ने तेरे बारे में। बाबा अंतर्यामी है। अबे बाबा अंतर्यामी नहीं, अंतर हरामी है। और इतना तो पूरा शहर जानता है तेरे भाई के बारे में। ढोंगी है ये बाबा। पागल हो गया है क्या? बाबा कुछ करो बाबा। मूर्ख बालक, तूने मेरा अपमान किया है। तू क्षमा के लायक नहीं है, तू दंड के लायक है। मेरे प्रकोप से अब तुझे कोई नहीं बचा सकता। बिट्टू, बिट्टू, बिट्टू। अंकल, अंकल, आपने हमें गलत रास्ता बता दिया। जंगल में हमें एक बाबा मिला और उसने मेरे दोस्त को गायब कर दिया। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या करूं। तू चला जा यहाँ से। तू बच गया ना? तू चला जा यहाँ से, तेरे घर नहीं तो बाबा तुझे भी खत्म कर देगा। वो बाबा खतरनाक। बाबा खतरनाक? हाँ, वो बाबा खतरनाक जो लोगों को गायब कर देता है, वो तुझे भी गायब कर देगा। ऐसे कैसे चले जाऊं? वो मेरे दोस्त को गायब कर गया। मैं अपने दोस्त को लिए बिना नहीं जाऊंगा। कोई तो उपाय होगा। तू छोटा है, तू नहीं कर पाएगा। आप उपाय बताइए बस। वो देख, सामने पहाड़ी के ऊपर मंदिर है। उस मंदिर के पीछे एक गुलाब का पौधा लगा है। उस पौधे के नीचे उसकी आत्मा है जिसकी रक्षा स्वयं बटुक कर रहा है। अब उस बाबा का खात्मा मैं करूंगा। तू क्या खत्म करेगा बाबा को? उसका खात्मा मैं ही करूंगा।